8 साल की शादी में अहमद और आयशा ने बहुत कुछ देखा था, खुशियां भी, परेशानियां भी। अहमद हमेशा मानता था कि उनका रिश्ता मजबूत है, लेकिन पिछले कुछ महीनों से आयशा बदल गई थी। वह पहले की तरह हंसती नहीं थी, अक्सर खोई रहती और मोबाइल पर आते संदेश देखकर तुरंत स्क्रीन छुपा लेती। अहमद ने खुद को कई बार समझाया, शायद वो काम से थकी है, शायद ये मेरा वहम है, लेकिन दिल को पता था कि कुछ न कुछ भीतर से टूट रहा है। चुपचाप, धीरे धीरे। एक रात जब बाहर हल्की बारिश हो रही थी और कमरा धीमी रोशनी में डूबा था, अहमद ने हिम्मत करके कहा, आयशा, अगर तुम्हारे दिल में कोई बात दबाई हुई है तो मुझे बता दो, मैं दर्द सह लूंगा, लेकिन झूठ नहीं। आयशा के हाथ कांप गए, आंखों में आंसू भर आए। कुछ पल चुप रहने के बाद वह बेहद धीमी आवाज में बोली, अहमद, मैंने गलती की है। कोई और मेरी कमजोरी का सहारा बन गया और मैं बहक गई। अहमद के भीतर जैसे सब कुछ जम गया, गुस्सा, दुख, तड़प, सब एक साथ उमड़ पड़ा। लेकिन वह चिल्लाया नहीं, बस कुर्सी पर बैठ गया और टूटी हुई आवाज में बोला, क्यों? क्या मेरी कमी थी? आयशा ने रोते हुए कहा, कमी तुम्हारी नहीं थी, कमजोर मैं पड़ गई थी। दोनों लंबे समय तक चुप बैठे रहे। बारिश रुक चुकी थी, लेकिन कमरे में एक भारी खामोशी अब भी तैर रही थी। आखिरकार अहमद ने कहा, रिश्ता सच्चाई से बनता है और सच्चाई से ही बचेगा। अगर तुम इस रिश्ते को सच में बचाना चाहती हो तो मैं कोशिश करने को तैयार हूं, लेकिन अगर तुम्हारा मन कहीं और है तो मैं जबरदस्ती नहीं करूंगा। 8 साल की शादी में अहमद और आयशा ने बहुत कुछ देखा था, खुशियां भी, परेशानियां भी। अहमद हमेशा मानता था कि उनका रिश्ता मजबूत है, लेकिन पिछले कुछ महीनों से आयशा बदल गई थी। वह पहले की तरह हंसती नहीं थी, अक्सर खोई रहती और मोबाइल पर आते संदेश देखकर तुरंत स्क्रीन छुपा लेती। अहमद ने खुद को कई बार समझाया, शायद वो काम से थकी है, शायद ये मेरा वहम है, लेकिन दिल को पता था कि कुछ न कुछ भीतर से टूट रहा है। चुपचाप, धीरे धीरे। एक रात जब बाहर हल्की बारिश हो रही थी और कमरा धीमी रोशनी में डूबा था, अहमद ने हिम्मत करके कहा, आयशा, अगर तुम्हारे दिल में कोई बात दबाई हुई है तो मुझे बता दो, मैं दर्द सह लूंगा, लेकिन झूठ नहीं। आयशा के हाथ कांप गए, आंखों में आंसू भर आए। कुछ पल चुप रहने के बाद वह बेहद धीमी आवाज में बोली, अहमद, मैंने गलती की है। कोई और मेरी कमजोरी का सहारा बन गया और मैं बहक गई।